बदलते मौसम के साथ हमारी सेहत में भी बदलाव होता रहता है, जिसमें सबसे पहले खांसी, जुकाम, सर्दी और गले में खराश की परेशान होने लगती है। बदलते मौसम के साथ हमारी सेहत में भी बदलाव होता रहता है, जिसमें सबसे पहले खांसी, जुकाम, सर्दी और गले में खराश की परेशान होने लगती है। वहीं इस समय अगर आप भी गले की खराश या गले के दर्द से परेशान हैं, तो हम आपके लिए लेकर आए हैं घरेलू नुस्खे। आइए आपको बताते हैं। नमक का पानी। अगर गले में खराश है तो इसके लिए आप 1/4 चम्मच नमक का गर्म पानी में मिलाकर पानी से 3-4 बार गरारे करें। जी दरअसल ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। आपको बता दें कि नमक में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो लाभदायक होते हैं। मुलहेठी। मुलहेठी एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसे चूसने से गले से जुड़ी सभी समस्याएं कुछ ही समय में दूर हो जाती हैं। मुलहेठी चूसने से गले की खराश के साथ आपकी आवाज सुरीला और मीठा बनाने का काम करती है। काली मिर्च एवं तुलसी। गले में खराश से छुटकारा पाने के लिए 1 कप पानी में 4 से 5 काली मिर्च एवं तुलसी की 5 पत्तियों को उबालकर काढ़ा बना लें और इस काढ़े को पिएं। यह रात को सोते समय पीने पर लाभ होगा। इसके अलावा भोजन में आप साधारण चीजें ही खाएं तो बेहतर होगा। हल्दी वाला दूध। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल जैसे गुण होते हैं और गले की खराश में इसे पीने से लाभ होता है। इसी के साथ गले की सूजन भी कम होती है। वहीं सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से कई फायदे मिलते हैं। अदरक। पानी में अदरक डालकर काढ़ा तैयार कर पीने से भी लाभ मिलता है। वैसे आप चाहें तो इसे गुड़ में मिलाकर भी खा सकते हैं। शहद और नींबू। अगर गले में खराश है तो 1 गिलास गर्म पानी में 1 बड़ा चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाएं और दिन में 3 बार पिए, लाभ होगा। बदलते